بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها अब जल्दी इंशाल्लाह प्रोग्राम का आगाज़ हो जाएगा, लेकिन कबल इसके कि हम प्रोग्राम का आगाज़ करें, मैं आप भाइयों से गुजारिश करूंगा कि अंदर काफ़ी जगह खाली है, दोनों सिमत में कोने में काफ़ी जगह मौजूद है, तो आप हज़रात से गुजारिश है कि उस जगह में आप आ जाएं, उस जगह को फुल कर लें। और जो भाई बाहर तशरीफ़ फरमा है उनसे गुजारिश करूँगा कि आप भाई भी अंदर तशरीफ़ ले आएँ। अब इंशाल्लाह हमारी इस नशिस्त के मुकर्रर हाफिज़ जलालुद्दीन कासमी हफ़िज़हुल्लाह है। बग़ैर किसी तमहीदी बात के मैं फौरी तौर पर आपको दावत सुखन देता हूँ और गुजारिश करता हूँ कि आपको जो मौज़ू दिया गया है तफ़सीर सूरह इख़लास, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत जामे बहुत प्यारा मौज़ू है और अहले तौहीद के दिलों में अल्लाह ताला ने सूरह की मोहब्बत भी रखी है। इस बुनियाद पर आपसे गुजारिश करता हूँ कि आप इस ताल्लुक़ से इसकी तफ़सीर लोगों के सामने पेश फरमाएँ। हाफिज़ जलालुद्दीन कासमी हफ़िज़हुल्लाह, आप सभी हज़रात से गुजारिश है बड़ी तवज्जो के साथ सुने, जिन भाइयों के पास बच्चे वगैरह है वो उसको संभाल के रखें, और जो भाई जलसगाह में एक दफ़ा बैठ चुके हैं बहुत बहुत मौद्दबाना गुजारिश है कि प्रोग्राम के दौरान उठकर इधर से उधर न जाए, पूरी तवज्जो के और दिल जमी के साथ बयान को सुने आखिर तक, फिर बाद में आपको हक रहेगा, आप जितना घूमना चाहें, जिससे मिलना चाहें, जितनी गुफ्तगू करना चाहें, सब बात में। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। इन्नल हम्दलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ला लह व मन युज़लिल फला हादिया लह وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة الضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد حضرات علماء کرام محترم بزرگوں نوجوان بھائیوں پیارے بچوں خواتین اسلام خطبہ مسنونہ کے بعد قرآن حکیم کی एक मशहूर सूरह सूरतुल इखलास तिलावत की गई।
और इस मुबारक महफिल में आज मुझे इसी सूरह करीमा की अपने इल्म के मुताबिक तफसीर करनी है। आइए सबसे पहले इस सूरह करीमा का शान नुज़ूल जान लें कि ये सूरह करीमा क्यों नाजिल हुई, इसका पस मंज़र और बैकग्राउंड क्या है। शान नुज़ूल क्या है, हदीस इस तरह وعن أبي بن كعب رضي الله تعالى عنه أن المشركين قالوا لرسول الله صلى الله عليه وسلم انصب لنا ربك فأنزل الله تعالى قل هو الله أحد الله الصمد والصمد الذي لم يلد ولم يولد لأنه ليس شيء يولد إلا سيموت ولا شيء يموت الا سيورث وان الله عز وجل لا يموت ولا يورث ولم يكن له كفوا احد قال لم يكن له شبيه ولا عدل وليس كمثله شيء رواه الترمذي في كتاب تفسير القران حضرت امام الترمذي رحمه الله ترمذي شريف میں یہ روایت کتاب تفسیر القران میں ایسی لائے راوی مشہور صحابی حضرت ابی بن کعب ہیں جو بہترین قاری قران قرآن حکیم بہت اچھا پڑھتے تھے ترجمہ یہ ہے کہ عبید بن کعب فرماتے ہیں کہ ایک دفعہ مشرکین مکہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا ان المشرکین قالوا لرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ تم جس معبود کی عبادت کرتے ہو جس کو تم اپنا معبود مانتے ہو اس کا نسب نامہ کیا ہے، اپنے رب کا نسب نامہ بیان کرو۔ تو اللہ تبارک و تعالی نے تفسیر سورۃ الاخلاص جو ہم کر رہے ہیں یہ سورہ نازل فرمائی۔ اس سے ایک نقطہ یہ نکلا کہ سوال مشرکین کی جانب سے ہے کہ اپنے رب کا نسب نامہ بیان کرو، سوال کرنے والے اصنام پرست ہیں، بت پرست ہیں، اور جواب ان کے خلاف دیا جا رہا ہے۔ پتا یہ چلا کہ اسنام پرستی اور بت پرستی اسلام میں حرام ہے اور اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا۔ سوال سمجھ میں، کہ سوال مشرکین کی طرف سے ہے جو بتوں کی پوجا کرتے تھے، اور جواب ان کے عقیدے کے خلاف دیا گیا۔ تو اس سے اسنام پرستی اور بت پرستی کا رد معلوم ہوا کہ اسلام میں بت پرستی کا کوئی تصور نہیں ہے۔ پہلی بات تو یہ معلوم ہوئی، اور اس سورہ کریمہ کا شان نزول بھی معلوم ہوا کہ یہ مشرکین کے ایک سوال کے جواب میں نازل ہوئی۔ اس سورہ کریمہ میں اگر آپ غور کریں گے تو چار آیتیں ہیں، اور بسم اللہ شریف کو لے کر کے، بسم اللہ الرحمن الرحیم کو لے کر کے پانچ آیتیں ہیں۔ قل هو اللہ احد ایک، اللہ الصمد دوسری آیت، لم یلد ولم یولد تیسری آیت، ولم یکن له کفوا احد یہ چوتھی آیت۔ گویا کہ یہ سورہ کریمہ چار آیات پر مشتمل ہے،
और बिस्मिल्लाह रहमान रहीम को लेकर के कुल 5 आयतें हैं। ये एक बात और मालूम, तो शान नुज़ूल मालूम हो गया। ये सूरह करीमा कितनी आयत पर मुश्तमिल है ये भी मालूम हो गया। अब आइए इस सूरह करीमा की फजीलत जान लेते हैं। फजीलत पर पहली हदीस, हदीस इस तरह, वा नबी हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु क़ाल अक़बलतु मअ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फसमिअ रजुलन यक़्रअ क़ुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस्समद فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم وجبت قلت وما وجبت قال الجنة رواه الترمذي في كتاب فضائل القرآن حضرت امام ترمذی رحمه الله ترمذی شریف میں یہ روایت کتاب فضائل القرآن میں اسی طرح لائے ہیں راوی جیسا کہ معلوم ہوا حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت ابو ہریرہ فرما رہے ہیں کہ میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جا رہا تھا اچانک آپ نے ایک آدمی کو یہ قل هو الله شریف सूरह इखलास की तिलावत करते हुए सुना। फसमिया रजुलन यकूल या फसमिया रजुलन यकरो कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस्समद, आपने सुना कि वो सूरह इखलास पढ़ रहा है। सुनने के बाद आपने फरमाया वजबत, इसके ऊपर वाजिब हो गई। एक आदमी सूरह इखलास पढ़ रहा था, आपने सूरह इखलास उस आदमी से सुन करके फरमाया वजबत, उसके ऊपर वाजिब हो गई। तो अबू हुरैरा फरमाते हैं कि चूंकि मैं आपके साथ था, अकबल तुम्हारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साथ में था, मैंने सवाल किया कुल तू, मैंने पूछा मा वजबत, अल्लाह के रसूल आपने फरमाया कि वाजिब हो गई, तो मा वजबत, क्या चीज उस कुल हुवल्लाह या सूरह इखलास पढ़ने वाले के ऊपर वाजिब हो गई। आपने फरमाया अल जन्नत, उसके ऊपर जन्नत वाजिब। ये इस सूरह करीमा की फजीलत पर पहली हदीस है। दूसरी हदीस देखें, बहुत अजीबोगरीब हदीस, हदीस इस तरह, वान आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा अन्न रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बासा रजुलन अला सरियतिन व कान यकरू लि असहाबी फी सलातिहिम फयख्तिमु बिकुल हुवल्लाहु अहद फलम्मा रजऊ ذکر ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم فقال سلوه لأي شيء يصنع ذلك فسألوه فقال لأنها صفة الرحمن فأنا أحب أن أقرأ بها فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أخبروه أن الله يحبه رواه مسلم في كتاب الصلاة المسافرين وقصرها حضرت امام مسلم رحمه الله اسے كتاب الصلاة المسافرين ملائے ہیں اور راویہ جیسا کہ معلوم ہوا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زوج محترمہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک لشکر بھیجا جس پر ایک آدمی کو کمانڈر بنا دیا۔ اب ظاہر ہے کہ جو لشکر کا امیر ہوتا تھا وہی نماز پڑھاتا تھا، तो ये साहब जिनको अमीर बना करके नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस लश्कर का भेजा था, ये जब भी अपने साथियों को नमाज पढ़ाते तो हर रकात के अंदर कुल हो अल्लाह जरूर मिला लेते थे, या हर रकात में पढ़ते थे, या फयख्तिमु पे कुल हो अल्लाह वाहद कोई सूरा पढ़ते थे लेकिन खत्म कुल हो अल्लाह वाहद ही पर करते थे। फयख्तिमु पे कुल हो अल्लाह वाहद, लोगों को बड़ी हैरत हुई, बड़ा ताज्जुब हुआ कि यह आदमी हर रकात में इस सूरह को ले आता। कोई भी सूरह पढ़ता है उसके बाद ये कुल हुवल्लाह मिला लेता है। उस वक्त चूंकि उन्होंने उनसे कुछ पूछा नहीं, जब वापस हुए तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ इन्होंने रुजू किया। एक नुक्ता यह मिला कि कोई भी शरई मसला हो फौरन मौलवी से नहीं बल्कि उसे जनाबे रिसालत मआब में हाजिर होकर के पूछना चाहिए। मौलवी जो कुछ कहते वो हर्फ आखिर नहीं है, उसकी हर बात को किताब सुन्नत की मीजान पर तौला जाएगा। ये साहब एक अमल कर रहे हैं, मुसलमान हैं, सहाबी हैं, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़े एतिमाद के साथ इनको लश्कर का कमांडर इन चीफ बनाया है,
एक बहुत ही अहमियत वाली पोस्ट के ऊपर फिलहाल वो मुकर्रर हैं, पूरी जिम्मेदारी के साथ ये लश्कर को संभाल रहे हैं और पूरी जिम्मेदारी के साथ ये नमाज पढ़ा रहे हैं। जाहिर है कि सहाबी हैं, एक जिम्मेदार ओहदे पर इस वक्त फाइज हैं, एक शरई अमल कर रहे हैं कि हर रकात में वो सूरह इखलास को मिला ले रहे हैं। तमाम सहाबे किराम जो इस लश्कर में शामिल थे, उन्होंने उनसे कुछ नहीं पूछा। जब लौटे फलम्मा रजऊ जुकीर दाली के लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उन्होंने रुजू किया। बहुत अजीबोगरीब नुक्ता है कि कोई भी शरई मसला हो उसको किताब सुन्नत की मीजान पर परख कर देखा जाएगा। उस वक्त तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौजूद थे, लोग आपकी खिदमत में हाजिर होकर मसले का हल निकाल लेते थे। आज हमारे दरमियान नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं है तो आप किस तरफ रुजू करेंगे बता दिया गया। आइए वो हदीस पढ़ लेते हैं, इस हदीस पर भी रुके। हदीस इस तरह, वान अबी हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु काला काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्नी कद तरक्त फीकुम शैअन लम तज़िल्लु बादहुमा किताबल्लाहि व सुन्नती व लन यतफर्रका हत्ता यरिदा अलैहिल हौद, रवाहुल हाकिम फिल मुस्तदरक फी किताबिल। हज़रत इमाम हाकिम रहमहुल्लाह अपनी हदीस की किताब मुस्तदरक अल सहीहैन में ये रिवायत इसी तरह किताबुल इल्म में अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के जरिए लाए। हज़रत अबू हुरैरा फरमाते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इन्नी कद तरक्त फीकुम शैअन, मैं तुम्हारे दरमियान दो चीजें छोड़कर जा रहा हूं, जब तक मैं मौजूद हूं शरई मसले में तुम मुझसे रुजू करोगे, किसी मौलवी की तरफ नहीं, किसी आलिम की तरफ नहीं, मेरी तरफ रुजू करो। और जब मैं इस दुनिया से चला जाऊंगा, अब जा रहा हूं, तो तुम्हारे दरमियान दो चीजें छोड़ करके जा रहा हूं। दो चीजें छोड़कर जा रहा हूं का क्या मतलब? मेरे बाद तुम्हारा मर्जा, तुम्हारे लौटने की जगह शरई मसले में यही दोनों चीजें होंगी, किताब और सुन्नत। गोया कि हर मसले में किताब और सुन्नत की तरफ लौटना यह सहाबे किराम का अमल था। सहाबे किराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन का अमल भी बताया गया कि हर मसले में वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ रुजू करते थे। तो इस मसले में भी उन्होंने रुजू किया, कहा कि अल्लाह के रसूल, एक बात हमने देखा कि जिस आदमी को आपने लश्कर का कमांडर इन चीफ बना करके भेजा था, वो आदमी नमाज पढ़ाते वक्त हर रकात में कुल हुवल्लाह को मिला लेता था। मसला बयान फरमाए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, पहले उनसे जाकर के ये पूछो कि वो ऐसा क्यों करते हैं। सलूह ली अय्यी शय्यिन यसनऊ ज़ालिक, वो हर रकात में सूरह फातिहा पढ़ने के बाद कोई सूरह मिलाएं या सूरह करीमा के बाद इसके ऊपर खत्म करते हैं, ऐसा क्यों करते हैं? ली अय्यी शय्यिन यसनऊ ज़ालिक, ऐसा क्यों करते हैं? आए कहा कि हजरत, वो जो अमल आप जंग के दौरान या सफर के दौरान किया करते थे, हमने आपसे नहीं पूछा था, लेकिन हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछ करके आए हैं, तो आपने ये कहा है कि आपसे पूछा जाए कि आप ये अमल क्यों करते हैं? हर रकात में आप सूरह इखलास को जोड़ देते हैं। तो उन्होंने जवाब दिया, लिअन्नहा सिफतुर रहमान, इसमें रहमान की सिफतें बयान की गई हैं, फअना उहिब्बु अन अक्रा बिहा, मुझे मोहब्बत है कि मैं इस सूरह करीमा को पढ़ूं और अल्लाह की सिफात को अपने जहन में ताजा रखूं, मैं इस वजह से पढ़ता हूं कि इसमें अल्लाह की सिफात बयान हुई है, मैं अल्लाह की सिफात से मोहब्बत करता हूं, इस सूरह करीमा से मोहब्बत करता हूं, चूंकि इस सूरह करीमा में अल्लाह की सिफात बयान की गई है, इस वजह से मैं इस सूरत से मोहब्बत करता हूं, सूरह इखलास से मोहब्बत करता हूं। लोगों ने आकर के बयान किया कि अल्लाह के रसूल वजह यह बयान फरमा रहे कि मैं हर रकात में कुल हुवल्लाह क्यों पढ़ता हूं, वो कह रहे हैं कि मैं सूरह इखलास से मोहब्बत करता हूं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अब जाओ बोलो, अखबिरूहु अन्नल्लाह युहिब्बुहु, उनको ये बता दो कि अल्लाह भी उनसे मोहब्बत करता है। पता ये चला कि एक है कि आदमी अल्लाह से मोहब्बत करे, लेकिन इससे बड़ा कमाल ये है कि अल्लाह आपसे मोहब्बत करे। ये कमाल नहीं है कि हम अल्लाह से मोहब्बत है, आप ये कहें कि हम अल्लाह से मोहब्बत करते हैं, कमाल ये है कि अल्लाह आपके बारे में कहे कि मैं तुमसे मोहब्बत करता हूं। पता ये चला कि जो सूरह इखलास से मोहब्बत करे, अल्लाह की सिफात से मोहब्बत करे, तो ये चीज सबब बनती है अल्लाह तबारक व ताला की मोहब्बत का, गोया कि अल्लाह तबारक व ताला भी तुमसे मोहब्बत करेगा। पता ये चला कि सूरह इखलास से मोहब्बत दर हकीकत ये सबब है अल्लाह तबारक व ताला की मोहब्बत का आपके तईं। फजीलत तो ये मालूम, कमाल ये नहीं
कि आप अल्लाह से मोहब्बत करते। कमाल ये कि अल्लाह ये कहे कि मैं तुमसे मोहब्बत करता हूं। गोया सूरह इखलास से मोहब्बत करने वाले से अल्लाह तबारक व ताला मोहब्बत करता है। ये जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें इस हदीस में खबर दी। इस सूरह करीमा की फजीलत पर एक और हदीस, हदीस इसरा। وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه أن رجلا سمع رجلا يقرأ قل هو الله أحد يرددها فلما أصبح جاء إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكر ذلك له وكان الرجل يتقالها فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم والذي نفسي بيده انها لتعدل ثلث القران رواه البخاري في كتاب الايمان والنذور حضرت امام بخاری رحمه الله اس پوری حدیث کو جو مروی ہے حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ سے اس کو بخاری شریف کتاب الايمان والنذور میں لائے ہیں اور میں نے یہ روایت پوری کی پوری پڑھ دی ہے جیسا کہ میری عادت ہے حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ ایک آدمی نے ایک آدمی کو قل هو الله احد بار بار پڑھتے ہوئے سنا ان رجلا سمع رجلا يقرا قل هو الله احد يرددها ردد يردد ترديد معنی بار بار پڑھنا بار بار تکرار کرنا تو ایک آدمی نے ایک آدمی کو سنا کہ بار بار قل هو الله پڑھا کہیں کھڑا ہے تو قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد جب دیکھو تب پڑھ رہا ہے پڑھ رہا اس آدمی نے اس کو لائٹ لے لیا अरबी में तकाल या तकालू का मतलब है यराह कलीलतन, किसी चीज को थोड़ा समझना। तो आदमी ने इसको मामूली बात समझ ली, बस पढ़ रहा है सूरह इखलास पढ़ रहा है। वकान रजुल या तकालूहा यराह कलीलतन, उसके इस अमल को वो छोटा समझ रहा था कि भाई कुलो अल्लाह पढ़ रहा है, इससे पढ़ने से क्या होता है, थोड़ा समझ रहा था उसको, मामूली समझ रहा था, यराह कलीलतन। वो आया फलम्मा अस्बहा, ये उसने रात में पढ़ते हुए सुना था। अब ये आदमी आया फलम्मा अस्बहा, जब सुबह हुई तो जा इला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसने भी उस आदमी से नहीं पूछा, इस सहाबी ने भी उस सहाबी से नहीं पूछा कि आप ऐसा क्यों करते हैं, क्यों पढ़ते हैं। सहाबे किराम ने जैसा कि उनकी आदत थी हर मसले में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रुजू करते थे। इन्होंने जब उस आदमी को बार बार कुल हुवल्लाह पढ़ते सुना तो उससे कुछ नहीं पूछा, बल्कि जब सुबह हुई तो ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आए। फलम्मा अस्बहा जाअ इला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, फज़कर ज़ालिक लहु, इस बात का उन्होंने जिक्र किया कि अल्लाह के रसूल मैंने एक आदमी को रात में सुना कि पढ़ रहा है पढ़ रहा है पढ़ रहा है, सूरह इखलास ही पढ़ता जा रहा है, क्या बात है इसके अंदर। वकान रजुल यतकालू, उसको थोड़ा समझ रहा था वो। फकाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब यह सुना कि यह आदमी लगता है कि इसको लाइट ले ले रहा है, कम समझ रहा है, फरमाया वल्लज़ी नफ्सी बियदिहि, कसम है उस जात की जिस हाथ में मेरी जान है, इन्नहा लतादिलु सुलुसल कुरानी, सूरह इखलास ये कुरान के एक बटे तीन के बराबर है। अगर कुरान के तीन हिस्से कर लो तो अगर किसी आदमी ने ये सूरह करीमा पढ़ ली तो समझो उसने तिहाई कुरान पढ़ लिया, एक बटे तीन कुरान पढ़ लिया। तो इस सूरह करीमा की एक फजीलत यह है कि यह सुलुसे कुरान के बराबर है, एक तिहाई कुरान हकीम के बराबर है। यहां ठहर कर एक मसला जान ले, एक है जजा और एक है इज्जा, दोनों में जमीन और आसमान का फर्क है, एक है बदला और एक है काफी हो जाना। तो जजा का मतलब होता है बदला और इज्जा का मतलब होता है काफी हो जाना। ये सूरह करीमा जो एक बटे तीन कुरान के बराबर है ये जजान है, इज्जान नहीं है। क्या मतलब? अगर किसी आदमी ने ये नजर मानी कि ए अल्लाह मैं बीमार हूं, अगर तू मुझे शिफा दे दे तो मैं एक बटे तीन कुरान पढ़ूंगा, एक तिहाई कुरान पढ़ूंगा,
तो कितना पढ़ेगा वो? अगर वो कुल हो अल्लाह पढ़ ले रहा है तो ये नज़्र पूरी नहीं होगी, उसे एक तिहाई पूरा कुरान पढ़ना है। इसका मतलब है कि कुल हो अल्लाह पढ़ने वाले को 1/3 कुरान पढ़ने का सवाब मिलेगा, 1/3 पढ़ना काफी नहीं होगा इसके पढ़ने से। तो एक है जजा और एक है इज्जा, दोनों के अंदर फर्क है। एक आदमी नज़र माने कि मैं 1/3 कुरान पढ़ूंगा, एक तिहाई कुरान, तो 1/3 यानी तिहाई कुरान पढ़ेगा तब नज़र पूरी होगी। अब आप कहें कि 1/3 कुरान के बराबर है सूरह इखलास, तो वो पढ़ लेते हैं तो नज़र पूरी हो जाएगी। ना, ये बिल्कुल नहीं, बल्कि मतलब ये हुआ कि सूरह इखलास 1/3 कुरान के बराबर है, यानी 1/3 कुरान का सवाब आपको मिलेगा, 1/3 कुरान पढ़ने के लिए काफी नहीं होगा। जैसे कोई आदमी अगर पहली रकात में सूरह फातिहा न पढ़ करके कुल हो अल्लाह पढ़ ले, जाहिर है कि उसकी नमाज नहीं होगी। इसका मतलब यह हुआ कि यहां इज्जा नहीं है, जजा है, बदला है। तो यह जजा और इज्जा के दरमियान फर्क भी मालूम हो गया कि ये जो 1/3 कुरान के बराबर है ये जजान है, सवाब मिलेगा आपको, इज्जा नहीं है कि काफी हो। अब इस सवाल का जवाब जान लें कि 1/3 कुरान के बराबर ये सूरह करीमा क्यों है। उलमा ने यह जवाब दिया है, मुहद्दिसीन ने, शारहीन ने और मुफस्सरीन ने, कि कुरान हकीम में तीन चीजों का बयान है, एक तौहीद और एक अहकाम और एक है कसस। तौहीद का ताल्लुक अकीदे से है, यह बुनियाद है। अगर आदमी के दिल में तौहीद नहीं है तो उसका कोई भी अमल अल्लाह की निगाह में मोतबर नहीं है, यह तौहीद। तो एक बयान तो यह, दूसरे अहकाम है कि जिंदगी गुजारने के लिए, जिंदगी के हर मामले में, जिंदगी के हर मोड़ पर, जिंदगी के हर गोशे के अंदर हमें अल्लाह तबारक व तआला ने जो अहकाम दिए हैं इन अहकाम के ऊपर अमल करना है। जैसे हज करना, उम्रा करना, निकाह का है, तलाक का है, रजात का है, लियान का है, ये तमाम चीजें अहकाम से ताल्लुक रखती हैं। तो कुरान में एक चीज का तो बयान है तौहीद का, एक, और दूसरे अहकाम का कि जिंदगी के हर मामले में हमें अल्लाह तबारक तआला ने हुक्म क्या दिया उसके ऊपर अमल करना, और तीसरे कसस हैं। कसस का मतलब होता है किस्से बयान किए गए हैं पुरानी और कदीम अकवाम के, जो कौमें गुजर गई उनके ऊपर अदाब क्यों आया, वो कौमें कौन सी हरकतें करती थी, किनको जजा से नवाजा गया और किनको सजा दी गई, इन तमाम चीजों का बयान है, इनका ताल्लुक कसस से है, ताकि लोग उन किस्सों को पढ़ करके वो ऐसी हरकतें ना करें जिन हरकतों की वजह से उन कौमों को तबाह बर्बाद कर दिया गया। तो ये तीन चीजें कुरान हकीम में बयान हुई है, तौहीद, अहकाम और कसस। इस सूरह करीमा में खास तौर से अहकाम को छोड़ दिया गया है, कसस को छोड़ दिया गया है, खालिस तौहीद बयान हुई है। तो जब कुरान में ये तीन चीजें बयान हुई हैं तो एक हिस्सा जो तौहीद है वो इस सूरह करीमा में बयान किया गया है, तो फितरी तौर पर इन्ना लतादिलु सुलसल कुरान, 1/3 कुरान यानी तौहीद का बयान इस सूरह करीमा में मौजूद है। इस वजह से इसको 1/3 कुरान के बराबर कहा गया, और इस हदीस में जो अल्फाज हैं इसी पर दलालत करते हैं कि व इन्ना लतादिलु सुलसल कुरान, ये सूरह करीमा 1/3 कुरान के बराबर है। एक सवाल आपके जहन में मचल रहा होगा जो बहुत ही अहम है, ठीक है, तौहीद का बयान है तो इतना बड़ा सवाब कि इसके पढ़ने वाले के ऊपर जन्नत वाजिब हो जाए, आखिर इसके अंदर बात क्या है, इसको पढ़ ले आदमी तो 1/3 कुरान के बराबर पढ़ने का सवाब मिल जाए, आखिर बात क्या है, यह सवाल आपके जहन में कुलबुला रहा होगा। चलिए
इस बात को भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस से हल कर लेते हैं। हदीस इस तरह वा नबी हुरैरा रजी अल्लाह तआला अनु अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम قال قال الله تعالى كذبني ابن ادم ولم يقل له ذلك وشتمني ولم يقل له ذلك اما تكذيبه اياي فقوله لن يعيدني كما بداني وليس اول الخلق باهون علي من اعادته واما شتمه اياي فقوله اتخذ الله ولدا وانا الاحد الصمد لم الد ولم اولد ولم يكن لي كفوا احد رواه البخاري في كتاب تفسير القران حضرت امام بخاري رحمه الله اس حدیث کو ایسے ہی بخاری شریف کتاب تفسیر القران کے اندر لائے راوی جیسا کہ معلوم ہوا حضرت ابو ہریرہ ہیں حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ فرماتا ہے سند اگر صحابی پر رک جائے حدیث موقوف سند اگر نبی تک پہنچ جائے تو حدیث مرفوع اور نبی یہ کہے کہ اللہ فرماتا ہے تو حدیث قدسی بن جاتی ہے یہ حدیث قدسی ہے راوی یہ کہے صحابی یہ کہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں تو یہ حدیث مرفوع ہے اور رسول ڈائریکٹ اللہ سے روایت کرے کہ اللہ یہ فرماتا ہے رسول اللہ سے روایت کرے صحابی اگر رسول سے روایت کرے تو حدیث مرفوع اور اگر اللہ کے رسول اللہ سے روایت کرے تو حدیث قدسی بن جاتی ہے یہ حدیث قدسی ہے حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ فرماتا ہے گویا کہ اللہ کے رسول اللہ سے روایت کر رہے ہیں اللہ نے کیا فرمایا کذبنی ابن آدم آدم کی اولاد یعنی انسان مجھے جھٹلاتا ہے جھٹلانے کا کیا مطلب ہوتا ہے میں کوئی بات کہوں تو آپ یہ کہتے ارے غلط ہے اس کو کہتے تکذیب جھٹلانا मैं कोई बात बोलूं कि भाई ऐसा है आप कहे झूठ कह रहा है मैं जो बात कह रहा हूं आप ये कहे कि तू झूठ कह रहा है ये तकदीब है झूठा ठहराना तो इब्ने आदम मुझे झूठा ठहराता है अल्लाह को झूठा करार दे अल्लाह और वबन अस्दक मिन अल्लाह कीला अल्लाह से ज्यादा अपनी बात में सच्चा कौन हो सकता है लेकिन अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है कि इंसान मुझे झुटलाता है मुझे झूठा करार देता है मुझसे ज्यादा सच्चा कौन हो सकता है और मुझको वो झूठा कहता है और दूसरे इंसान मुझे गाली देता है वह शतमनी मुझे गाली देता है बोया कि दो बातें एक है अल्लाह को झूठा करार देना दूसरे है अल्लाह को गाली देना बहुत ये दोनों बातें कितनी عظیم ہیں اور کتنی سیریس ہیں اندازہ لگائیے اللہ کو جھوٹا قرار دینا اور اللہ تبارک و تعالی کو گالی بکنا ان دونوں میں بھی دیکھا جائے تو اللہ کو جھوٹا قرار دینا اور ایک ہے اللہ کو گالی دینا برابر ہے اور ایک آدمی آپ کو گالی دے تو آپ کو کتنا غصہ آتا ہے برابر ہے اور جب کروڑوں لوگ اس کو گالیاں دینے لگیں پورا شہر آپ کو گالیاں بکنے لگے آپ کو کتنی تکلیف ہوگی اندازہ لگائیے تو ایک ہے جھوٹا ٹہرانا اور ایک ہے گالی بکنا تو ابن آدم مجھے جھوٹا قرار دیتا ہے اور ابن آدم مجھے گالی بکتا ہے جھوٹا قرار دینے کا کیا مطلب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سے روایت کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ اللہ فرماتا ہے گالی کس طرح دیتا ہے وہ جھٹلاتا کس طرح ہے جھوٹا قرار کیوں دیتا ہے کیسے دیتا ہے فَأَمَّا تَكْذِيبُهُ اِيَّايَا وہ مجھے جھوٹا اس طرح قرار دیتا ہے وہ یہ بولتا ہے لَنْ يُعِيدَنِي كَمَا بَدَانِي کہ مرنے کے بعد مجھے دوبارہ زندہ نہیں کر پائے گا وہ اس لیے کہ آدمی جب مر گیا اور سڑ گل کر کے مٹی ہو گیا تو اس مٹی سے زندگی کی نمود کس طرح ممکن ہے آدمی جلا کر کے راکھ بنا دیا گیا تو راکھ سے ایک بے جان چیز سے زندگی کی نمود کیسے ہو سکتی ہے ایک آدمی ختم ہو گیا موت کی سرحد پر سارا معاملہ ختم آگے شن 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 ہے کچھ بھی نہیں کہتے یہ مجھے جھٹلانے کے مرادی سے مجھے جھوٹا قرار دیتا ہے گویا کہ میری قدرت کو للکار رہا ہے ارے جب میں نے پہلی دفعہ تجھے پیدا کر دیا ہے تو میرے اوپر تو اور آسان ہے کہ میں تجھے دوبارہ زندہ کر سکوں مشکل یہ ہے پہلی مرتبہ کسی چیز کو بنانا اور ایک چیز کو پہلے کوئی بنا لے تو دوبارہ اس چیز کا بنانا آسان ہو جاتا ہے
तो मुझे झूठा करार देना इस तरह है कि आदमी ये कहे कि अल्लाह दोबारा लौटाने पर कादिर नहीं है और उसके ऊपर आसान नहीं है कि मरने के बाद दोबारा उसका इयादा कर सके। यानी बास बादल मौत का इनकार अगर कोई करता है कि मैं दोबारा जिंदा नहीं किया जाऊंगा, अल्लाह इस पर कादिर नहीं है, तो मुझे झूठलाता है, मुझे झूठा करार देता है। पता यह चला कि कायनात की सबसे बड़ी सच्चाई यह है, जिस सच्चाई से सब लोग नाबलद हैं। आज इसी जिंदगी को सब कुछ समझा जा रहा है कि जो कुछ है बस यही जिंदगी है। हालांकि अल्लाह तबारक व ताला ने इस हदीस कुदसी के अंदर यह फरमाया है कि मुझे सच्चा करार देने का मतलब यह है कि आदमी ये माने कि मरने के बाद दोबारा जिंदगी है और असल जिंदगी मरने के बाद है। आज आदमी झूठ में जिंदा है, नुक्ता जहन में रखा जाए, आज आदमी झूठ पर जिंदा है। सच्चाई यह है कि इस बात का यकीन रखे कि मरने के बाद एक जिंदगी है और इस जिंदगी के अंदर मरने के बाद की तैयारी आदमी करे, यह मतलब है। बहुत प्यारा नुक्ता है। तो आदमी एक झूठे अकीदे के साथ इस दुनिया में जिंदगी गुजार रहा है और इसी अकीदे के ऊपर वो मर जा रहा है, जबकि सच्चाई ये है जो उसकी निगाहों से ओझल है या जानबूझ करके इग्नोर कर रहा है कि सच्चाई ये है कि मरने के बाद दोबारा उसको लौटाया जाएगा और इस दुनिया के अंदर किए गए उसके तमाम करतूत, तमाम हरकत और सकनात का जायजा लिया जाएगा उसके बारे में। उस पुरुष की बहुत प्यारी बात कही गई, क्या बात है, सुभानअल्लाह, सिद्क और किज़्ब। तो अल्लाह को झूठा करार देने का मतलब ये अकीदा रखना कि मरने के बाद जिंदगी नहीं। गाली देना, गाली देने के बारे में फरमाया कि वाम्मा शत मुहु इयाया, मुझे गाली देने का मतलब यह है कि आदमी कहे फकौलहु, इब्ने आदम ये बोले कि इत्तखद अल्लाह वलदा, कि अल्लाह तबारक व ताला ने औलाद जनी है। पूरी ईसाई दुनिया, ईसाई दुनिया कहते हैं दुनिया में सबसे ज्यादा उन्हीं की तादाद है, ऐसा लोग बोलते हैं, करोड़ों की तादाद में, और करोड़ों की तादाद यह अकीदा रखती है कि जीसस क्राइस्ट, यसू मसीह, यानी हजरत ईसा अलैहि सलाम अल्लाह के बेटे हैं। गोया कि अल्लाह का बेटा करार देना ये अल्लाह तबारक व ताला को गाली देने के बराबर है, और एक आदमी गाली नहीं दे रहा, करोड़ों लोग गाली दे रहे हैं। अब अगर आदमी कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहु समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहु कुफुवन अहद कहता है, तो एक करोड़ नहीं जितने भी इस अकीदे के मानने वाले सबके खिलाफ आवाज उठाता है कि तुम गलत बोल रहे हो। और अल्लाह तबारक व ताला की तरफ जो गाली आ रही है, अल्लाह को जो गाली दी जा रही है, बंदा अल्लाह की तरफ से मुदाफात करता है कि तू गाली अल्लाह को दे रहा, झूठ बोलता है तू झूठ बोलता है, अल्लाह तबारक व ताला ने औलाद नहीं बनाई है। तो करोड़ों लोगों की गाली का जवाब कुल हुवल्लाह पढ़ने वाला देता है कि अल्लाह तबारक व ताला के बेटा नहीं है, तू कह रहा बेटा है, मैं कहता हूं बेटा नहीं है, तू कहता बेटा है, मैं कहता हूं बेटा नहीं है। गोया के अल्लाह तबारक व ताला को जो गाली दी जा रही है करोड़ों लोग दे रहे हैं, उस गाली का जवाब बंदा दे रहा है इस जवाब की वजह से कि मैं अकीदा रखता हूं कि अल्लाह के बेटा नहीं है, अल्लाह की औलाद नहीं है, और ये जवाब देता है करोड़ों लोगों की गाली का, तो अल्लाह की तरफ से जवाब दे रहा है। अल्लाह तबारक व ताला को इतना अच्छा लगता है कि मेरा बंदा लोग मुझे गाली देते उसका जवाब दे रहा है, तो अल्लाह तबारक व ताला फरमा रहा है कि उसके ऊपर वाजिब हो गई जन्नत, में उसके ऊपर वाजिब कर दी। ये मतलब है कुल हुवल्लाहु अहद की तफसीर का कि हम जवाब देते हैं करोड़ों लोगों को कि तुम जो अल्लाह को गाली दे रहे हो ऐसा नहीं है, तुम झूठ बोलते हो, तुम गलत बोलते हो। और अल्लाह तबारक व ताला इस सिफत से मुत्तसिफ नहीं है कि वो किसी को औलाद बना ले। यह है वाम्मा शत्मुहु इय्या फकौलहु इत्तखदल्लाहु वलदा, अल्लाह को गाली देने का मतलब है कि अल्लाह की औलाद है, जैसे हजरत ईसा अलैहि सलाम को अल्लाह का बेटा करार देना और हजरत उज़ैर अलैहि सलाम का बेटा करार देना यहूदियों की तरफ से, ये सारी चीजें ऐसी हैं जो अल्लाह को गाली देने के मुरादी है। और अल्लाह फरमा रहा है वअनल अहदु अस्समदु लम अलिद वलम उलद वलम यकुल्ली कुफुवन अहद, जी ये कहता मेरे बेटा है, लेकिन मैं अहद हूं, मैं समद हूं, मैं किसी का बाप नहीं, मैं किसी का बेटा नहीं। गोया कि इस हदीस में बता दिया गया कि कुल हुवल्लाह पढ़ने वाला मेरी तरफ से जवाब देता। बोलो, एक है कि आपको कोई आदमी मार रहा है, एक है आदमी सरेराह पकड़ करके आपके मुंह पर थूक रहा है, आपका गरीबान पकड़ रहा है, आपको गाली दे रहा है। अगर एक आदमी आकर के
उसकी गाली का जवाब देने लगे, उसके मारने का जवाब देने लगे, उसको मारने लगे और उसकी गाली का जवाब देने लगे, तो आप उस आदमी से कितना खुश होते हैं कि देखो कितने आड़े वक्त में मेरे काम आया। बताइए करोड़ों लोग गालियां बक रहे हैं उस हस्ती को जो अर्श के ऊपर मुस्तवी है, बताइए कुल हुवल्लाह पढ़ने वाला जब उसका जवाब देता है, जाहिर है कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया उसके ऊपर जन्नत वाजिब हुई। समझ में आया, ये इस सूरह करीमा की फजीलत है। इस सूरह करीमा को सूरतुल इखलास क्यों कहा जाता है? इखलास, इखलास कहते हैं कि हुनाक उमूर मुतशाबिकतुन फतुखलिसु बाज़हा मिन बाज़िन। किसी चीज के अंदर कोई चीज मिल गई है जो उसकी माहियत और उसकी हकीकत से बाहर है। एक चीज है, उसमें कोई चीज ऐसी मिल गई है जो इस चीज की हकीकत और माहियत से बाहर है, उसके अंदर बाहर से मिला दिया गया है, उसकी हकीकत और उसकी माहियत में वो चीज दाखिल नहीं है। उसकी हकीकत और माहियत के अंदर बाहर से किसी चीज को मिला देना ये मिलावट है, और अगर उस मिली हुई चीज को बाहर निकाल लिया जाए तो ये खालिस करना हुआ। मिल जाए कोई चीज उसमें, उस चीज को निकाल लीजिए तो उसको कहते हैं खालिस करना। चलिए कुरान हकीम से इस बात का प्रूफ ढूंढ लेते हैं, प्रूफ ढूंढते हैं। इस तरह अल्लाह ने फरमाया وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ لَعِبْرَةً نُسْقِيكُمْ مِمَّا فِي بُطُونِهِ مِنْ بَيْنِ فَرْثٍ وَدَمٍ لَبَنًا خَالِصًا صَائِغًا لِلشَّارِبِينَ। जानवरों को देख रहे हो, जिनका तुम दूध पीते हो, गाय हो या बकरी हो या भैंस हो, अल्लाह फरमा रहा है कि ये जो दूध तुम हासिल करते हो चाय में डालने के लिए या पीने के लिए, जानते हो कि हमारी जो एक मखलूक है जानवर जिनसे दूध निकलता है, तुम ये दूध कैसे हासिल करते हो? ये हम उसके बदन के अंदर, उसके जिस्म के अंदर किस तरह बनाते हैं? मिम्बैनी फरसिम व दमिन। ये दूध बनता है गोबर और खून के दरमियान से, यहीं से निकलता है। एक तरफ खून है, एक तरफ गोबर है, और इस खून और गोबर के दरमियान से हम दूध निकालते हैं। खालिस कैसे हुआ? इसलिए कि एक तरफ खून है और दूसरी तरफ गोबर है और बीच में से दूध निकल रहा है। क्या मजाल कि दूध की जो हकीकत और माहियत है उसमें खून की आमेजिश हो और दूध की जो हकीकत और माहियत है उसमें गोबर की आमेजिश हो। हम निकालते हैं खून और गोबर के दरमियान से, मगर खालिस करके कि न उसमें खून की आमेजिश होती है न गोबर की आमेजिश। लिहाजा किसी चीज की हकीकत और माहियत के अंदर किसी और चीज की हकीकत और माहियत का कोई अंश कोई जुज मिलाना यह मिलावट है, और उसके अंदर से उस चीज को निकाल देना इखलास है। तो अल्लाह तबारक व ताला के ऊपर जो ये एतराजात करते हैं कि वो शरीक रखता है जात में, सिफात में, उसके बेटा है, उसकी बेटी है, उसके बराबर भी हैं, तो इंसान सूरह इखलास जब पढ़ता है गोया कि अल्लाह तबारक व ताला को इन तमाम चीजों से खालिस कर लेता है। ये जो लोगों ने मिलावट कर दी है, मिलावट से खालिस कर लेता है, और इस सूरह करीमा के अंदर उसी खालिस चीज को पेश किया गया है, तौहीद खालिस को पेश किया गया है, उसमें किसी चीज की मिलावट नहीं है। इसी वजह से इस सूरह करीमा को सूरतुल इखलास कहा जाता है। हर किस्म की मिलावटों को निकाल दिया गया है और खालिस तौहीद को पेश किया गया है, इसी वजह से इसको इखलास की सूरा कहा जाता है, सूरतुल इखलास कहा जाता है। ये तो उस सवाल का जवाब हुआ कि इस सूरे करीमा को सूरतुल इखलास क्यों कहा जाता है। इखलास कितनी अहम और इखलास कितना जरूरी है, अंदाजा लगाइए कि अगर आदमी का अकीदा इखलास से खाली हो जाए तो निफाक बन जाता है, और आदमी का अमल इखलास से खालिस ना रहे तो रिया बन जाता है।
गोया के इंसान के अकीदे में अगर मिलावट आ जाए, इखलास न रहे, तो निफाक बन जाता है। और इंसान के अमल में अगर इखलास न रहे, मिलावट आ जाए, तो अमल रिया बन जाता है। जाहिर है कि निफाक और रिया एक है जो आदमी के अकीदे को खराब कर देता है, और एक है इंसान के अमल को खराब कर देता है। तो इखलास अगर न रहे, इखलास अगर न रहे तो अकीदे में निफाक आ जाता है, और अगर अमल में इखलास न रहे तो रिया बन जाता है। जाहिर है कि निफाक का मुर्तकिब, उसके बारे में फरमाया गया इन्नल मुनाफिकीन फी दर्किल असफल मिनन नार, गया काम से। अगर अकीदे में इखलास नहीं है मुनाफिक, और उसका ठिकाना जहन्नम का निचला तबका, और अगर अमल में इखलास नहीं रहा तो अल्लाह के नजदीक मुतवर नहीं। इसलिए कि हदीस है, हदीस देख लेते हो, हदीस इस तरह वान अमीर المؤمنین ابي حفص عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول انما الاعمال بالنيات وانما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته الى الله ورسوله فهجرته الى الله ورسوله ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها او امراه ينكحها فهجرته الى ما هاجر اليه رواه ابو داود في كتاب الطلاق। حضرت امام ابي داود رحمه الله اس حدیث پاک کو ایسے ہی کتاب الطلاق کے اندر لائے ہیں, راوی حضرت عمر بن الخطاب ہے। एक बात इस हदीस के ताल्लुक से बताऊं, बहुत अहम बात बताने जा रहा हूं, शायद आपने अब तक सुना ना हो। जी गौर से सुने, एक मेरी तरह मुतवज्जे हो जाइए, बहुत अजीबोगरीब बात बताने जा रहा हूं। और इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह का जहन कितना शार्प है, और वो आदमी कितना बड़ा फकीह है। मैं कभी कभी सोचता हूं कि आदमी इतना भी टैलेंटेड और इतना भी जहीन हो सकता है, इतना भी शार्प माइंडेड हो सकता है। पहले वो इस हदीस को बुखारी शरीफ के शुरू में ला रहे हैं, और पहली हदीस इन्नमा अलामालु बिन्नियात वाली, बराबर है। और हदीस का अंदर जो एक टुकड़ा है जो हर रावी या हर मुहद्दिस अपनी हदीस की किताब में लाता है, फमन कानत हिजरतुहु इलल्लाहि व रसूलिही, जिस आदमी की हिजरत अल्लाह और उसके रसूल की तरफ हो। दूसरा टुकड़ा फहिजरतुहु इलल्लाहि व रसूलिही, तो उसकी हिजरत अल्लाह और उसके रसूल की तरफ, बराबर। हर मुहद्दिस इस हदीस को ऐसे ही नकल करता है, लेकिन इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह, आप देखिए कि हदीस के अंदर का ये जो टुकड़ा है ना वो मौजूद नहीं है। फमन कानत हिजरतुहु इलल्लाहि व रसूलिही, ये टुकड़ा नहीं है वहां, जबकि यह हदीस का टुकड़ा है। इसलिए कि जजा खाली जिक्र की गई शर्त तो ये नहीं है, और जजा बगैर शर्त के कैसे हो सकती है। फमन कानत हिजरतुहु इलल्लाहि व रसूली, ये शर्त है, और फहिजरतुहु इलल्लाहि व रसूली उस शर्त की जजा है। तो जजा मौजूद है, शर्त को हजफ कर दिया उन्होंने। फमन कानत, जिस आदमी की हिजरत अल्लाह और उसके रसूल की तरफ हो, ये हदीस का टुकड़ा तो नबी फरमा रहे, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस टुकड़े को उन्होंने हजफ कर दिया हदीस से, यह बताने के लिए कि अगर मैं ये बोलूंगा तो लोग ये समझेंगे कि अपनी बड़ाई कर रहा है, अपना तज़किया कर रहा है, कि इतना बड़ा काम कर रहा है वो, इतना बड़ा काम कर रहा है और उसको जिक्र कर रहा है वो। वो ये कहना चाह रहे हैं कि मैंने ये टुकड़ा हजफ कर दिया है, फमन कानत हिजरतुहु इलल्लाहि व रसूलिही, मैंने ये टुकड़ा हजफ करके ये बताया कि मैंने अपनी नीयत अल्लाह के सुपुर्द कर दी है, ताकि मेरी नीयत का इखलास जाहिर हो, मैं अपनी नीयत को नहीं जाहिर करना चाह रहा, लिहाजा हदीस के पहले टुकड़े को मैंने हजफ कर दिया। अल्लाहु अकबर, आदमी इतना भी ज़हीन हो सकता है, इतना टैलेंटेड हो सकता है, इतना बड़ा फकीह हो सकता है, कुछ समझ में आया, ये मतलब है उसका। फमन कानत हिजरतुहु इलल्लाहि व रसूलिही, अगर ये बात बयान करते तो ये होता कि भाई जैसे हिजरत एक बहुत बड़ा अमल है अल्लाह उसके रसूल की तरफ, तो गोया कि मैंने ये किताब लिखी है, नबी की अहादीस जमा की है, तो ये बहुत बड़ा काम है, जैसे हिजरत एक बड़ा काम है। तो इस टुकड़े को हजफ कर दिया ताकि ये मालूम हो कि मैंने अपनी ये नीयत अल्लाह के सुपुर्द कर दी है, मेरी नीयत के अंदर क्या है, अल्लाह उसके मुताबिक मुझे जजा देगा, मैं अपनी नीयत को जाहिर नहीं करना चाह रहा, मैं
نہ اپنے نفس کا تزکیہ نہیں کرنا چاہ رہا, گویا کہ اس آیت کریمہ پر انہوں نے عمل کیا. فلا تزکو انفسکم, تم اپنے آپ کا تزکیہ مت کرو کہ ہم بہت بڑے ہیں. اخلاص کی اتنی اہمیت ہے. اور امام بخاری رحمت اللہ علیہ اس حدیث کو پہلے لا کر کے بیان کر رہے ہیں کہ اگر آپ کی نیت میں اخلاص نہیں تو بخاری شریف کی جتنی بھی روایتیں جو ہم نقل کر رہے ہیں وہاں تک سبحان اللہ وبحمدی سبحان اللہ العظیم تک ساری کی ساری بیکار ہیں. اگر آپ کی نیت کے اندر اخلاص نہیں ہے, امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے اخلاص کا جو مقام ہے, اخلاص کی جو عزت عظمت ہے وہ بیان کر دی ہے. اور فمن کانت ہجرتہ الی اللہ و رسولی کو حذف کر کے جو نقطہ انہوں نے پیدا کیا ہے, اور طالب حدیث کے لیے ایک نقطہ کہ کبھی چاہے تو حدیث پوری نہ پڑھ کر کے حدیث کا ایک ٹکڑا بھی بیان کر سکتا ہے, بیان کرنا جائز ہے. اور ایک نقطہ اور بھی معلوم ہوا کہ روایت دلمانا بھی جائز ہے, اس لیے کہ حدیث کا ایک ٹکڑا حذف کر دے رہے ہیں. گویا کہ حدیث کے اندر سے ایک ٹکڑا حذف کرنا طالب حدیث کو یہ دعوت دیتا ہے کہ تم پوری حدیث نہ بھی پڑھو, کوئی حدیث کا ٹکڑا پڑھ دو اور حوالہ دے دو تو کافی ہے, اور روایت دلمانا بھی جائز ہے. یہ مطلب ہے. اب آئیے اس سورہ کریمہ کی تفسیر کی طرف بڑھتے ہیں. پہلا لفظ جس سے ہم دو چار ہوتے ہیں جو ہمارے سامنے آتا ہے وہ ہے قل, آپ کہہ دیجئے. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اللہ کی توحید کا اقرار کیجئے. صرف اقرار کرنا کافی نہیں ہے بلکہ آپ کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ توحید کا اعلان کیجئے آپ. قل, اعلان کیجئے آپ, یہ آپ کی ذمہ داری ہے. اور ہر مسلمان بحیثیت مسلمان اس کے اوپر واجب ہے کہ توحید کا عقیدہ ہے اس کے دل میں اور توحید کی دولت پالی ہے. اب اس کے اوپر یہ فرض بنتا ہے, اس کا یہ فرض منصبی ہے بحیثیت امت مسلمہ کہ اس توحید کو لوگوں تک پھیلائے. میں اتنے نوجوان بیٹھے ہوئے ہیں, ایک بات پوچھتا ہوں میں آپ سے کہ آپ کتنے گھنٹے موبائل پہ لگے رہتے ہیں, کتنے گھنٹے آپ ٹیلی ویژن کے سامنے بیٹھتے ہیں, اور کتنے گھنٹے آپ دوستوں کے ساتھ گپ شپ کرتے ہیں, اور 24 گھنٹے کے اندر آپ مجھے لکھ کر کے ایک چٹ کے اوپر دے دیں جتنے بھی نوجوان بیٹھے ہوئے ہیں کہ 24 گھنٹے کے اندر وہ اللہ اور اس کے رسول کو کتنا وقت دے رہے ہیں, ذرا لکھ کر کے دیں. آپ ہی جیسے نوجوان تھے نا اصحاب کہف جن کے بارے میں پوری سورہ کریمہ نازل ہوئی ہے, کس لیے نکلے ہو؟ توحید کو قبول کرنے کی وجہ سے اور لوگوں کے درمیان. اگر توحید دل میں رکھتے چپ چاپ عبادت کرتے رہتے کوئی بھی پکڑنے والا نہیں تھا, لیکن جس دولت کو انہوں نے پا لیا تھا اصحاب کہف نے, ان بچوں نے ان نوجوانوں نے توحید کی اس دولت کو لوگوں کے درمیان بانٹ رہے تھے, اور جب اس کا پتہ حکومت وقت کو چلا تو داروگیر شروع ہوئی کہ پکڑو ان کو, یہ کون سے رب کی بات کر رہے ہیں, کون سی ہستی کی عبادت کی بات کر رہے ہیں, پکڑو ان کو اور سولی پر لٹکا دو, جان پر بنائی. تو توحید کا عقیدہ رکھا انہوں نے, اور توحید کو جب پھیلانے لگے تو جان پر بنائی, اور جب کہیں جان پر بنائے تو آدمی وہ جگہ چھوڑ سکتا ہے, بھاگ پڑے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں اپنی نشانیوں میں سے ایک بہت بڑی نشانی بنا دی کہ 300 سال تک انہیں غار کے اندر سلا دیا. ایک نقطہ یہ بھی ملا کہ آپ توحید کے لیے کام کریں, جان پر بنائے تو جگہ چھوڑ دے. ہاں, توحید پر کاربند رہنے والوں کے لیے مدد اللہ کی طرف سے آنے ہی والی ہے, اور جو لوگ پوری طرح مکمل طور پر اخلاص کے ساتھ توحید پر کاربند ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں کسی نہ کسی طریقے سے مصیبتوں سے ضرور بچائے گا, یہ اللہ کا وعدہ ہے. اور یہ میں نہیں کہہ رہا, قرآن حکیم میں ہے. آئیے اس بات کو پروف کر لے کہ توحید والوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ کسی نہ کسی طریقے سے پریشانیوں سے نجات دے دے گا, اس کا وعدہ ہے. اللہ نے فرمایا وَظَنُّونِ اِذْ ذَهَبَ مُغَازِبًا فَظَنَّا لَن نَقْدِرَ عَلَيْهِ فَنَادَا فِي الظُّلُمَاتِ اللَّهَ إِلَٰهَ إِلَّا أَنْتَ سُبْحَانَكَ إِنِّي كُنْتُ مِنَ الظَّالِمِينَ.
فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. بڑی حیرت انگیز کتاب ہے. ہر درد کی دوا ہے, ہر درد کی دوا, ہر سوال کا جواب. آپ کے دل میں کوئی سوال ہے, آپ کے دماغ میں کوئی سوال کھل بلا رہا ہے, قرآن حکیم کو کھولیے, سوال کا جواب وہی ہے, موجود ہے. ایک نبی تھے حضرت یونس علیہ السلام. اللہ کا یہ قانون ہے ایک نبی کے تئیں, ایک رسول کے تئیں, کہ جب وہ کسی جگہ بھیج دیا جائے تو جب تک اللہ کی اجازت نہ ہو اپنی مرضی سے وہاں نہ بھاگے, چاہے وہ قتل کر دیا جائے, جب تک اجازت نہیں ہوتی. ہمارے نبی کو جب تک مکہ چھوڑنے کی اور مدینہ کی طرف جانے کی اجازت, ہجرت کرنے کی اجازت عرش والے نے نہیں دی ہے, تب تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کی تیاری نہیں کی. آپ نہیں نکلے. آپ پر اور آپ کے ماننے والوں پر کتنے مصائب کے پہاڑ توڑے گئے. ظلم کا وہ کون سا زاویہ ہے جو اپنایا نہیں گیا ان کے تعلق. میں تو کہتا ہوں مکہ کا پورا میدان, سائبیریا کا سہارا اور ابو زابل کا یا گوانتامو کا قید خانہ بن کر کے رہ گیا, جہاں قیدیوں کی چیخو پکار, عورتوں اور بچوں کی آہو بکا کے سوا کوئی چیز سنائی نہیں دیتی, کوئی سننے والا نہیں. ادھر بلال مارے جا رہے ہیں, وہاں خباب پیٹے جا رہے ہیں, انہیں آگ پلٹایا جا رہا ہے, کہیں حضرت سمیہ کے اوپر ہر ظلم کو روا رکھا جا رہا ہے, کہیں عمار ابن یاسر کو مارا جا رہا ہے, کہ ان کے باپ کو بیٹے کے سامنے پیٹا جا رہا ہے. حضرت زنی رہے ہیں, حضرت نہدیہ ہیں, حضرت ام عبیس ہیں. یہ مردوں کے ساتھ ساتھ عورتیں بھی ہیں جو توحید قبول کرنے کی پاداش میں, اور اگر اس کو جرم کہا جائے تو اس جرم میں کیا کیا سزائیں ان کے اوپر روا نہیں رکھی گئیں. حضرت بلال کو مارا جا رہا ہے, پیٹا جا رہا ہے, جانتے ہیں ان کی زبان سے کیا نکل رہا ہے؟ یہی توبہ کر لے محمد کے دین سے تو کھال اتار دیں. بھاری بھاری پتھر ان کے سینے کے اوپر رکھ دیا جاتا, چلچلاتی دھوپ میں انہیں لٹا دیا جاتا, یہی لفظ نکلتا تھا. احد احد, یہ جو تم پوجا کر رہے ہو جن کی, یہ عہد نہیں ہے. آہا, عہد کا مطلب سمجھو, کبھی عہد کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ ابھی بتاتا ہوں وہ عہد کیوں بولتے تھے. میں کہتا ہوں صحابہ کرام کا فہم دنیا کے تمام انسانوں کے فہم سے اور توحید کو انہوں نے جس طرح سمجھا ہے, اللہ کی قسم اس روئے زمین کے اوپر اتنی اچھی طرح توحید کا سمجھنے والا کوئی نہیں آیا, اور ایسے لوگوں کے مثل پر سورج اور چاند طلوع نہیں ہوئے. احد احد بول رہے, یہی جو اس میں کہا گیا, پہلی صفت وہی لے گی اللہ کی, اور حضرت بلال وہی صفت دہرا رہے. کیوں, کیا بات ہے؟ آخر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ غلام, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ متبع مارا جا رہا ہے, پیٹا جا رہا ہے, لیکن مارنے اور پیٹنے کے بعد بھی اس کی زبان پر جو کلمہ ہے وہ کلمہ توحید ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفت احد ہے جو سورہ اخلاص کے اندر اللہ کی پہلی صفت ہے وہ بیان کی گئی, وہی ان کی زبان کے اوپر. تو ہر ظلم ان کے اوپر روا رکھا گیا, لیکن آپ نے نہ تو خود چھوڑا, اور کچھ لوگوں نے جب ظلم کی انتہا کی, شکایت کی, تو آپ نے ان کو حبشہ وغیرہ جانے کی اجازت دی, لیکن آپ نہیں نکلے. نبی کے بارے میں اللہ کا یہ ضابطہ ہے کہ جہاں وہ تبلیغ و دعوت کے لیے بھیجا گیا ہے, جب تک اللہ کی اجازت نہ ہو اس شہر سے جانے کی اجازت نہیں ہے. حضرت یونس علیہ السلام نے اس پابندی کی خلاف ورزی کی اور خود ہی نکل پڑے, کہا کہ تم لوگ ایمان نہیں لاتے ہو, میں جا رہا ہوں اس بستی سے, اور اگر میں بستی سے نکلا تو تمہارے اوپر اللہ کا عذاب آ جائے. نکل پڑے. ادھر ان لوگوں نے توبہ کر لی, کہا کہ ارے ارے نبی نکل گیا ہے اس شہر سے, اور نبی کا نکلنا اس شہر سے, یو آر کوٹنگ ڈیزاسٹر, تم تباہی کو مصیبت کو دعوت دے رہے ہو, جلدی سے توبہ کر لو. سارے کے سارے لوگ ایک میدان میں جمع ہوئے, توبہ کر لی, اللہ تبارک و تعالیٰ کا عذاب آیا ہوا تھا, ٹل گیا توحید کی برکت سے. اور حضرت یونس علیہ السلام جو بلا اجازت بھاگے تھے, ان کو مچھلی کے پیٹ میں پہنچا دیا گیا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ پیٹ کے اندر جانتے ہو انہوں نے کیا کہا, کتنی بڑی مصیبت میں ہیں, ایک تو مچھلی نے نکل لیا ہے, مچھلی کے آنت میں ہیں,
वहाँ कई तारीकियाँ हैं, एक तो आँत की तारीकी है, फिर मछली के और जो हिस्से हैं उसकी तारीकी है, फिर पानी के एक सतह की तारीकी है, दूसरी सतह, तीसरी सतह, जुलमा तुम बाज हुआ फो कबाज, तारीकी दर तारीकी, तारीकियों के दरमियान है और वहां से बोल रहे हैं, وَذَنُّونِ إِذْ ذَهَبَ مُغَاضِبًا فَظَنَّ أَن لَّن نَّقْدِرَ عَلَيْهِ فَنَادَى فِي الظُّلُمَاتِ أَن لَّا إِلَٰهَ فِي الظُّلُمَاتِ نہیں کہا فِي الظُّلُمَاتِ کہا گیا جو ظلمت ان کی جمع ہے تاریکیاں در تاریکیاں ہیں اور یہ ذنون مچھلی والا غصے میں نکل پڑا غضب میں آ کر وَذَنُّونِ إِذْ ذَهَبَ مُغَاضِبًا غضب میں نکل گیا فَظَنَّ أَن لَّن نَّقْدِرَ عَلَيْهِ اور اس نے یہ سمجھ لیا تھا کہ ہم اس پر قادر نہیں ہیں تو بھاگ کر کے بچ جائے گا پہنچا دیا ہم نے اس کو مچھلی کے پیٹ میں مچھلی کے پیٹ میں پہنچا इससे बड़ी मुसीबत क्या हो सकती है इससे बड़ी मुसीबत क्या हो सकती है कि आदमी मछली के पेट में पहुंचा दिया जाए तारीकियों में पहुंचा दिया जाए बाल बच्चों से अलग कर दिया जाए शहर से अलग कर दिया जाए ऊपर रह रहा था नीचे पहुंचा दिया जाए कब्री तो है वो कब्री तो है और एक खौफनाक किस्म की कब्र है किसी ने सवाल किया था कि वो कौन सा आदमी है जिसकी कब्र उसको लेकर चली थी सवाल क्या है वो कौन सा आदमी है जिसको उसकी कब्र लेकर दौड़ती थी किसी की कब्र उसको लेकर दौड़ती है क्या यह सवाल किया गया कि वो आदमी कौन सा है जिसकी कब्र उसको लेकर दौड़ती थी कहा वो हजरत यूनुस अलैहि सलाम है अल्लाह के नबी और कब्र वो मछली का पेट है जिसके अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने इनको पहुंचा दिया था तो ये कब्र में पहुंच गए अच्छा अब निकलना है कुछ और नहीं कह रहे हैं अल्लाह मुझे माफ कर दे अल्लाह मुझसे गलती हो गई कुछ नहीं सिर्फ और सिर्फ तौहीद فنادى في الظلمات ان لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين غلطی ہوئی تو یوں کہنا چاہیے اللہ مجھ سے جو غلطی ہوئی ہے اللہ مجھے معاف کر دے اے اللہ میں آئندہ ایسی کوئی حرکت نہیں کروں گا وغیرہ وغیرہ یہ تو بولنا تھا نا سب کو چھوڑ کر کے وہ توحید کے دامن میں پناہ لے رہے ہیں کہ ساری غلطیاں جو مجھ سے ہوئی ہیں اور یہ سب سے بڑی غلطی کہ میں بغیر اللہ کی اجازت کے شہر کو چھوڑ آیا ہوں جہاں مجھے بھیجا گیا تھا तो इतनी बड़ी गलती कि मैं माफी किस तरह मांगूं डायरेक्ट उन्होंने तौहीद के दामन में पनाह ले ली नुक्ता अजीबा ये निकला कि अगर आदमी को अपनी किसी बहुत बड़ी गलती का एहसास हो जाए तो वो तौहीद के दामन में पनाह ले ले और किसी बहुत बड़ी मुसीबत में तो उससे बड़ी मुसीबत कोई ना हो अगर वो तौहीद के दामन में पनाह ले ले और इस कलमे तैयबा को बार बार रिपीट करे अकीदे के साथ देखो तीन चीजें हैं अभी हम कुल पर बहस कर रहे हैं कुल कुल का मतलब होता है कौलन जाजिमम बेही अच्छा वो मोतकदम वो मोतकद लहू व आरिफुन बेमाना हां ये तीन चीजें हैं एक तो आप जब बोल रहे हैं तो पूरे एतमाद के साथ बोलें और सिर्फ बोले नहीं दिल में उसका एतकाद हो और तीसरे जो बोल रहे हैं उसका मतलब समझ में आना चाहिए आरिफम बेमाना हो आज कितने लोग हैं ये दुआएं याद हैं मगर आरिफम बेमाना हो हैं मतलब समझते हैं इसका ये क्यों नाजिल हुई और अल्लाह तबारक व तआला के इस रसूल ने ये जो दुआ पढ़ी तौहीद वाली इसके अंदर कौन सी ऐसी बात है तो एक तो जब आप बोले तौहीद का कलिमा तो पूरे उसूक के साथ पूरे एतमाद के साथ बोले कौलन जाजिमन बिह और दूसरे मोतकदन लहू दिल में उसका एतकाद हो सिर्फ जबान से उसका उच्चारण ना कर रहे हो बल्कि दिल में उसका एतकाद और साथ साथ आरिफम बेमाना हो उसके मफहूम को आप समझते हो हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम जो बात कह रहे हैं उसको समझ रहे हो कि मुझसे गलती हुई है और मुझे किस तरह अल्लाह से माफी मांगनी चाहिए उन्होंने यह दुआ पढ़ी उसका मतलब समझ रहे हैं लिहाजा आप जो दुआ करें कम से कम उसका मतलब जरूर समझे कि मैं अल्लाह से क्या बोल रहा हूं आपको समझना चाहिए आरिफम बेमाना तो यहां यह बात मालूम हुई कि कुल हुवल्लाह आदमी जब पढ़े तो उसको समझे उसके मफहूम को समझे दूसरे उसका एतकाद रखे तीसरे उसको फैलाए तीनों चीजें आ गई ना कौलन जाजमन भी मोतकद लो आरिफम बेमाना हो तीनों चीजें आ गई कुल में لا الہ الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین پہلے توحید کا اقرار کیا انہوں نے کہ اللہ بہت بڑی غلطی ہو گئی توحید کے دامن میں پناہ لیا اچھا اللہ فرماتا ہے اس توحید کی برکت کی وجہ سے یہ جو دعا ہے کہ اللہ تیرے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے تو ہی عبادت کے لائق ہے اتنی بڑی مصیبت میں پھنسا ہوا ہوں توحید کے دامن میں پناہ لے رہا ہوں اللہ نے فرمایا فاستجبنا له ونجیناه من الغم ہ
हमने इस तौहीद की बरकत की वजह से उसकी दुआ कबूल कर ली, वना जयनाह मिनल गम, जिस गम में वो मुब्तला था हमने उस गम से उसको नजात दे दी। अब सवाल ये पैदा हुआ, ये हजरत यूनुस अलैहि सलाम के साथ खास था कि तौहीद के दामन में पनाह ले ली तो उन्हें इतनी बड़ी मुश्किल से नजात मिल गई? जवाब दिया जा रहा है नहीं। वकदालिकन उन्जिल मुमिनीन, इसी तरह हम नजात देते रहेंगे कयामत तक आने वाले तमाम मोमिनीन को। नुक्ता ये मिला कि मुसीबत के वक्त अगर आदमी तौहीद की दावत दे रहा है, उसका एतिकाद रख रहा है, उसका मफहूम समझ रहा है, तो अल्लाह तबारक व तआला का वादा है कि इस तौहीद की बरकत की वजह से उसको तमाम मुसीबतों से जरूर नजात देगा, और कोई भी मुसीबत आए तौहीद वालों को, जो तौहीद खालिस वाले हैं, उनको नजात दे देगा। तो तौहीद को मजबूती से पकड़िए, तमाम दर्द की दवा, तमाम गमों का मदावा, और तमाम खोई हुई चीजों, तमाम तलाफी माफात सिर्फ और सिर्फ तौहीद के दामन में मौजूद है। आप तौहीद से वाबस्ता हो जाए। कुल आया, अब कहा जा रहा है हुवल्लाहु अहद, जमीर इस्म के इस्म जिक्र कर दिया जाए तो उसके बाद जमीर आती है, जमीर पहले है। नुक्ता यह है कि पहले कह जाओ वो, जैसे आप मुझसे बात कर रहे हैं, मैं कहूं वो, क्या बोले वो, बोले तो कौन, इसका मतलब अगर बोल दिया जाए वो, तो आदमी को इश्तियाक होता है कि वो कौन है, तो पहले इश्तियाक दिलाया गया होवा वो, अब उसके बाद कहा गया वो कौन, अल्लाह। इसका मतलब है कि जमीर को पहले ला करके अल्लाह तबारक व ताला की उलूहियत को, अल्लाह तबारक व ताला के नाम को उसके दिल में रासिख किया जा रहा है, इस वजह से जमीर पहले ले आइए। और अल्लाह एक ऐसा नाम है, एक नुक्ता है कुरान हकीम में, रब्बुस समावाति वल अर्दि वमा बैनहुमा फअबुदहु वस्तबिर लिइबादति हल तअलमु लहु समिया। इस आयत करीमा पर अगर गौर करें तो तौहीद की जो तीनों किस्में हैं, तौहीद रबूबियत और तौहीद उलूहियत, तौहीद अस्मा व सिफात, तीनों चीजें आ गई। रब्बुस समावाति वल अर्दि वमा बैनहुमा, आसमानों और जमीनों, और आसमानों और जमीनों के दरमियान जो कुछ है उसका रब है, तौहीद रबूबियत। अच्छा, फअबुदहु वस्तबिर लिइबादति, अल्लाह तबारक व तआला की इबादत कर, उस पर जम जा और किसी और की इबादत न कर, ये तौहीद उलूहियत है। और हल तालम उलहु समिया, क्या तू उसका कोई हमनाम जानता, तौहीद अस्मा व सिफात। तीनों तौहीद की किस्मों को, अक्साम तौहीद को इस आयत करीमा में समो दिया गया है। तो अल्लाहु ये ऐसा लफ्ज है जो दुनिया में किसी शख्स ने अपनी औलाद का नहीं रखा है, या दुनिया में किसी आदमी का नाम अल्लाह नहीं। अल्लाह ने फरमाया ये मेरा ऐसा नाम है कि किसी की हिम्मत नहीं हुई कि ये नाम कोई अपना रखे, अपने बच्चे का रखे। गैर मुस्लिमों में भी नाम रखा जाता है तो भगवान नहीं रखा जाता, भगवान दास अब्दुल्ला, दास माने गुलाम, अब्दुल्ला के माने में भगवान दास मतलब अब्दुल्ला, अल्लाह का बंदा, भगवान नाम नहीं रखा जाता। हाँ, भगवान के साथ आगे पीछे कुछ रहता है, यानी लफ्ज अल्लाह तो छोड़िए, उसके हम माना जो लफ्ज होता है वो भी लोग रखते हुए डरते हैं। और अल्लाह का जो नाम है अल्लाह, अल्लाह फरमाता हल तालमु लहु समिया, दुनिया में कभी सुने हो कि अल्लाह ये जो नाम है किसी ने रखा हो? किसी ने नहीं रखा। गोया कि ये नाम ही यूनिक है, जैसे वो अपनी जात में यकता, अपनी सिफात में यकता, अपने अफाल में यकता, अपने हुक्म में यकता, इसी तरह अपने नाम में यकता है कि ये नाम किसी आदमी ने दुनिया में नहीं रखा है, ये नाम सिर्फ और सिर्फ उस जात का है जो अर्श पर मुस्तवी है। अल्लाहु अकबर। हल तालमु लहु समिया, क्या तुम उसका कोई हम नाम जानते हो? हम नाम जानते हो कि किसी ने अपना नाम अल्लाह रखा हो? गोया नाम के इतबार से भी अल्लाह तबारक व तआला आहद है। अच्छा, तो कुल का माना हुआ, जमीर हु का मफहूम मैंने बताया, फिर अल्लाह का मतलब बताया, फिर अहद। एक होता वाहिद और एक होता अहद। अहद और वाहिद के अंदर एक फर्क तो यह बताया गया है कि वाहिद कहते हैं कि जो अपनी जात में एक, और अहद कहते हैं जो अपनी सिफात में एकता। वाहिद के अंदर होता है कि भाई एक के बाद दो होता है, तो यह कहा जाए कि अल्लाह एक है, इसका मतलब यह हुआ कि दूसरा नहीं है। लेकिन अहद का मतलब होता है यकता है, एक में और यकता में फर्क है। यकता का मतलब यह हुआ वो जैसा कोई है ही नहीं, जैसा कोई है ही नहीं, यकता मुनफरिद है वो, यकता।
अब अगर हम गौर करें तो एक अजीब बात इस सूरह करीमा में समझ में आती है, बहुत गौर से सुनिए। देखिए, पहले यह दावा किया गया कि अल्लाह ही इबादत के लायक है, दलील दी गई अल्लाह ही इबादत के लायक, क्यों? इसलिए क्या हाल है, यूनिक है, वो मुनफरिद है, अब जैसा कोई नहीं है, कोई नहीं है, तो जो यकता हो, जो अहद हो, वही इबादत के लायक होता है। तो गोया कि एक दावा पेश किया गया कि अल्लाह ही इबादत के लायक है, दलील दी गई कि वो अहद है, उस जैसा कोई हैये नहीं, तो उस जैसा जब कोई हैये नहीं है तो उसी की इबादत करो ना जिस जैसा कोई नहीं है। तो गोया कि अहद ये उस दावे की दलील है कि अल्लाह के अलावा किसी की इबादत जायज नहीं, क्यों? इसलिए कि वो अहद है, उस जैसा कोई हैये नहीं, जब उस जैसा कोई नहीं है तो उसी की इबादत करो। अब उस जैसा कोई क्यों नहीं है, इस दलील को दलील से साबित किया गया। हमने कहीं पढ़ा था कि मुहक्किक कहते हैं जो अपने दावे को दलील से साबित करे, और मुदक्किक कहते हैं जो अपनी दलील को दलील से साबित करे। एक है दावे की दलील और एक होता दलील की दलील, नहीं समझे आप? अरे भाई, मैंने कोई दावा किया और उस पर दलील दे दी, ये दावे की दलील है, इसको कहते हैं मुहक्किक। और एक है आपने दलील दी, आप अपनी दलील को दलील से साबित करें, यह तदकीक। गोया कि एक दावा किया गया कि अल्लाह के अलावा किसी की इबादत जायज नहीं, दलील दी गई कि वो अहद है, उस जैसा कोई नहीं, जब उस जैसा कोई नहीं तो वही इबादत के लायक है, ये उस दावे की दलील। फिर उस जैसा कोई क्यों नहीं है, ये जो दलील दी गई, इस दलील को दलील से साबित किया जा रहा है। उस जैसा कोई क्यों नहीं बताया गया, अल्लाह समद, अल्लाह समद है। समद का मतलब क्या होता है? और अजीब बात तो यह है कि अल्लाह की सिफत वाहिद कई जगह आई है, अल्लाह की सिफत अहद कई जगह आई है, अल्लाह का नाम सैकड़ों जगह आया है, बराबर है, लेकिन यह सिफत अस्समद कुरान में सिर्फ इसी एक जगह आई है, इस सूरा में। यह सूरा इस वजह से भी अहम है कि यह सिफत अस्समद सिर्फ और सिर्फ इसी सूरा में आई है। और अस्समद की तफसीर मशहूर सहाबी और मशहूर मुत्तबे रसूल हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु ने इसकी तफसीर फरमाई, इन्नहुल मुस्तगनीयु अन कुल्ले अहदिन वल मुहताजु इलैहि कुल्लु अहदिन, वो तमाम से बेनियाज हो लेकिन सारे लोग इसके मुहताज हों। ये मतलब उसका, अस्समद के अंदर दो मतलब हुए, एक मतलब यह कि वो किसी से किसी का मोहताज नहीं, और एक मतलब यह कि सब उसके मोहताज है। अच्छा ये देखो, यकता क्यों? इसलिए कि वो किसी का मोहताज नहीं, सब उसके मोहताज है। दुनिया में कोई भी आदमी हो मोहताज जरूर रहता है, बादशाह हो वजीर का मोहताज, मुल्क के लिए बल बचाने के लिए सिपाहियों का मोहताज, लश्कर का मोहताज। दुनिया में कोई ऐसा शख्स नहीं आप बता सकते जो किसी भी एतबार से पूरी तरह मुस्तगनी हो। अरे हर शख्स अपने बाप और मां का मोहताज है अपने वजूद में, बराबर। तो एहतियात तो पैदाइशी से शुरू हो गई। तो अल्लाह तबारक व तआला अहद है, ये दावे की दलील। अब दलील को दलील से साबित किया जा रहा है, अकेला मुनफरिद क्यों है, यकता क्यों है? इसलिए कि सब लोग उसके मोहताज, वो किसी का मोहताज नहीं है, तो यकता हुआ कि नहीं हुआ? अरे दुनिया में कोई ऐसा नहीं है जो किसी का मोहताज ना हो, सारे लोग किसी ना किसी का मोहताज रहते ही हैं, बराबर है। तो सारे लोग जब मोहताज है और अल्लाह किसी का मोहताज नहीं, तो यकता हुआ कि नहीं हुआ? जरूरियात के हवाइज के एतबार से वो तना हुआ। अच्छा, लम यलिद वलम यूलद, अगर लड़का है तो मां का और बाप का मोहताज है। दुनिया में जितने भी इंसान हैं वो मोहताज हैं, जो पैदा हुए हैं मां बाप से तो मां बाप के मोहताज हुए, तबारक व ताला पैदा नहीं हुआ, लिहाजा जब पैदा नहीं हुआ तो मां बाप का मोहताज नहीं है। इसलिए कि हर इंसान मां बाप का मोहताज होता है अपनी तकलीफ में, अपनी पैदाइश में, और अल्लाह तबारक व ताला पैदा नहीं हुआ है, न वो किसी का बाप है न किसी का बेटा है, किसी का बेटा नहीं न किसी का बाप है। बाप होता तो बीवी का मोहताज होता, इसलिए कि बाप किसको कहते हैं, जिसका कोई बेटा हो, हैं? तो बाप उसको कहते हैं जिसका कोई बेटा हो, ना वो बाप है ना बेटा, न उसे बेटी की एहतियाज है, ना वो बाप है ना बेटा, दोनों सूरतों में एहतियाज है, एहतियाज मोहताज होना। अच्छा, इस तरीके से लगता है कि हर आदमी पैदा होता है, जो बाप है, है? वो उससे बेटा पैदा होता है जो उसका वारिस होता है, ये भी एहतियाज है। अच्छा, वलम यकुल लहु कुफुवन अहद, उसके मिसल सिफात में और जात में बहुत सारे लोग होते हैं। अरे भाई, आपकी शक्ल किसी दूसरे आदमी से मिलती है, उसकी शक्ल किसी तीसरे आदमी से मिलती है, तीसरे आदमी की चौथे आदमी से मिलती है, भाई भाई के मुशाबे होता है, एक जो है इंसान दूसरे आदमी के मुशाबे होता है, लेकिन अल्लाह तबारक व ताला अपनी जात में अपनी सिफात में
किसी जैसा नहीं है, बिल्कुल अलग है। जैसे ये कहें अल्लाह मौजूद है, तो जैसे हम मौजूद हैं, हम भी मौजूद हैं, अल्लाह भी मौजूद है। देखो सिर्फ इस तरह के लफ्जी है, लफ्जी इस तरह के कहें अल्लाह का वजूद वजूद हकीकी है और उसके वजूद की वजह से आपको वजूद मिला है, बराबर है। तो आपका वजूद तो फना हो जाने वाला है लेकिन वो भी मौजूद है, वो कभी फना होने वाला नहीं है। देखो सिर्फ इस तरह का लफ्ज़ है। अच्छा हम दोनों के हाथ हैं, एक दायां है एक बायां है, बराबर है। अल्लाह तबारक व तआला के दो हाथ हैं मगर किलता यदैहि यमीन, उन दोनों हाथ दाएं हैं। बताइए समझ में आ रही बात, नहीं समझ में आ रहा? इतना तो समझ में आ रहा है कि अल्लाह के दो हाथ हैं, हमारे जैसे दो हाथ हैं, ये दाहिना ये बायां, लेकिन हम ऐसे नहीं कह सकते कि हमारे हाथ की तरह उसके हाथ हैं इसलिए कि उसके दोनों हाथ दाएं हैं। कैफियत क्या है? मौजूद है। उसके पैर हैं, उसके पैर हैं। और हदीस में आता है कि जहन्नम को भरने का वादा किया है तो अपने पैर को जहन्नम के ऊपर रखेगा, तो जहन्नम कहेगी बस बस मैं भर गई, तो पैर का सबूत हुआ। अब पैर कैसा? हमारी तरह बिल्कुल नहीं, पता नहीं कैसा। हाथ हम मानते कैसा है मालूम, आंखें हैं देखता है मगर कैसे मालूम है, कान है सुनता है कैसे मालूम है, चेहरा है मुंह है बोलता है लेकिन कैसे मालूम नहीं, कैफियत मौजूद है। वो उतरता और चढ़ता है, हदीस में है नहीं कि वो चढ़ता और उतरता है आसमानी दुनिया की तरफ। हम क्या जानते हैं कि नुजूल कैसा होता है? छुप छुप, जैसे एक आदमी पहले स्टेप के ऊपर कदम रखता है, पहले दिन फिर दूसरे पर फिर तीसरे पर, ये चढ़ना हुआ बराबर है, और फिर उतरता है तो पहले जीने को ऊपर रखता है, फिर उसके बाद नीचे वाले, फिर उसके बाद नीचे वाले। हम लोग जानते हैं कि चढ़ना उतरता है ऐसा होता है, लेकिन अल्लाह तबारक तआला का चढ़ना उतरना इस तरीके से नहीं है जैसे इंसान चढ़ता और उतरता है। वो अजीबोगरीब तरीके का चढ़ना और उतरना है, हो सकता है और है कि ऐसा चढ़ना और उतरना हो जो इस चढ़ने और उतरने के अलावा हो, उसकी कैफियत मौजूद है। लिहाजा वलम यकुल्लहु कुफुवन अहद, उसकी शबीह उसके बराबर कोई नहीं है, इस एतबार से भी वो यूनिक है, मुनफरिद है वो और यकता है। तो गोया के पहले अल्लाह तबारक व ताला की तौहीद को साबित किया गया अहद ला करके, ये दावे की दलील है, और फिर इस दलील को इतनी दलीलों के साथ साबित किया गया कि वो यकता क्यों है, वो पैदा नहीं हुआ, सब उसके मोहताज है, और कायना जो जो सिफतें बयान की गई है वो किसी को ऊपर फिट नहीं होती। गोया के ये सूरह करीमा दर हकीकत एक क्राइटेरिया है, एक क्राइटेरियन है, इस क्राइटेरियन के ऊपर जो फिट आ जाए वही माबूद हो सकता है। और हम ये देखते हैं कि इस क्राइटेरिया के ऊपर दुनिया की कोई भी हस्ती पूरी नहीं उतरती सवाए रब्बुल आलमीन के जो अर्श पर मुस्तवी है। साबित ये हुआ कि जब इस क्राइटेरियन के ऊपर कोई पूरा नहीं उतरता, सिर्फ अल्लाह ही उतरता है, तो सिर्फ उसी की इबादत की जाए और सिर्फ उसी के आस्था को अपने सजदों का मस्कन बनाया जाए और सिर्फ उसी के आस्था के ऊपर अपना सर झुकाया जाए। और इस सूरह करीमा के अंदर बड़े ही मुख्तसर और बड़े ही जामे अंदाज में तौहीद खालिस को पेश कर दिया गया है। तो आपके सामने इस सूरह करीमा की एक सरसरी तफसीर भी आ गई, इसकी फजीलत भी आ गई। कुछ इश्कालात होते तो इश्कालात के जवाबात, कुछ एतराजात जहन में कुल बुलाते थे उन एतराजात के जवाबात आ गए। ये मैंने एक नए जाविये से इस सूरह करीमा की तफसीर की है और कई अंदाज़ों से कई तरीक़ों से मैंने इस सूरह करीमा की तफसीर की है जो इंटरनेट के ऊपर मौजूद है। मज़ीद अंदाज़ देखना हो इस सूरह करीमा की तफसीर का तो वहाँ रुजू करें। अल्लाह तबारक व तआला हमें नेक अमल और अच्छी समझ की तौफीक अता फरमाए। वा आखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।